नमस्कार दर्शक बंधु मु सौम्य आज आपको स्वागत करछे मोर वीडियो रे। तो आज मैं आपण में गोटे स्पेशल टॉपिक आनी जहाँ ना हो वेंटिलेटर आईसीयू इक्विपमेंट टू। तो आपण मैंने आपण जीवन में केवे ना केवे देखिथिबे पेशेंट टी आईसीयू रे एडमिशन हेची और वेंटिलेटर अछि। तो वेंटिलेटर रे रही माने आपण गोटे साधारण जानकारी मैं आपको दवा चाहूँगी जमती कि वेंटिलेटर को आमर लंग्स मेसीन कहती। लंग्स काम जमी ऑक्सीजन को इनटेक करवा आ कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी वाश आउट करेंगे सेमती वेंटिलेटर काम रोचे जमती कि आपन को ऑक्सीजन प्रोवाइड करवा और कार्बन डाइऑक्साइड को आपन बॉडी वाश आउट करदे। तो से भाई किसी तथ्य नहीं मुझे आज एक नुआ वीडियो रे। तो आज आम डिस्कसन करवा जे पेसेंटर कंडीशन अनुसार आम तो कौ मोड रखुचे वेंटिलेटर मोड सब केते प्रकार अच्छी। तो आम कौ समय कौ मोड रे कौ कंट्रोल रे रखी था पेसेंट को जमी तार वॉल्यूम कंट्रोल तार प्रेशर कंट्रोल तार असिस्ट कंट्रोल एमती एनआईवी। तो बहुत गुटे मोड रोचे तो आम पेसेंट को कौ मोड रखी था। आउ जदि एडल्ट पेसेंट अच्छा वेट अनुसार एज अनुसार कौ मोड सेटिंग कराए केमती सेटिंग कराए डिटेल जाना एडल्ट हो बा न्यूनान्स। तो आम डिटेल जाना केमती वेंटिलेटर सेटिंग कराए केमती डिजीज अनुसार वेट अनुसार आम सेटिंग कौ मोड रे सिलेक्शन कर। तो आज गोटे गोटे संपूर्ण वीडियो रे मुझे डिटेल्स रे बुझेबी। तो आशा करुच्ची आपण मैंने वीडियो को प्रथम शेष जाए निहाती देखिए आ निहाती लाइक करेंगे। आउ जब किसी एक्सट्रा आप जानते तो मत कमेंट रे निहाती जनातु जहाँफल कि मुझे किसी इनफॉरमेशन आउ कलेक्ट करी। चलो देरी नक वीडियो स्टार्ट करवा। लेट्स स्टार्ट। चलते फ्रेंड्स आज देखिए वेंटिलेटर सेटिंग आम केमती वेंटिलेटर को सेटिंग करने पूर्व पेशेंट को वेंटिलेटर रखा पूर्व आम वेंटिलेटर सेटिंग केमती करता तार आज फुल प्रोसेस देखा आम केमती पावर केबल ऑन करवा केमती वेंटिलेटर ऑन करा जाए केमती तार वेंटिलेटर सेटिंग केमती करा जाए ऑक्सीजन तार जो ट्यूबिंग केमती कनेक्शन करा जाए आउ तार कंप्रेसर को केमती ऑन करमती सेटिंग करेंगे टोटाल फुल वीडियोटी आपको आज मुझे कहबी। तो डेरी नक आम वीडियो स्टार्ट करेंगे। तो चलतु। तो फ्रेंड्स आप देखिपे वेंटिलेटर सब ट्यूबिंग कनेक्शन हो। तो आम देखिए बर्तमान केमती पावर केबल टाइम ऑन करेंगे बर्तमान तार आप देखिपे तार पावर केबल गुड़ा मुझे सब ऑन कर देछि। तार पावर केबल को ऑन कर देछि तार सब स्विच गुड़ा कि ऑन अच्छी। तो फ्रेंड्स आप देखुए यहाँ हूँ आम मैक्वेट सर्वोस वेंटिलेटर बैक साइड। तो आमर ये दुईटा ट्यूबिंग रोचे आप देखुं गोटे व्हाइट कलर आ गए ब्लैक कलर रोचे। तो व्हाइट कलर ट्यूबिंग हूँ आम ऑक्सीजन ट्यूबिंग जोटा कि आम देखी आपको ऑक्सीजन पोर्ट रे कनेक्ट करके ऑक्सीजन पोर्ट रे कनेक्ट होती। तो ये सेकेंड ट्यूबिंग रोचे जो ब्लैक कलर सेटा हूँ आम कंप्रेशन बा एयर कंप्रेसर ट्यूबिंग। तो आप देखिपे एयर कंप्रेसर ट्यूबिंग टी कनेक्ट होकर एयर कंप्रेसर सहित मिनी एयर कंप्रेसर रोचे। तो ये आम ट्यूबिंग रोचे आ बाकी ये सब केबल्स आमर रोचे पावर केबल्स। तो पावर केबल्स आमर पावर बोर्ड कनेक्शन है। तो ये रोचे आमर कनेक्शन। तो आप देखिपे देखो फ्रेंड्स बर्तमान वेंटिलेटर टी ऑफ अच्छी। तो चलतु आम तार पावर केबल को ऑन कर वेंटिलेटर फास्ट ऑन करेंगे। आप देखिपे जे ये गोटे स्विच रोचे वेंटिलेटर पछपटे। तो यहाँ हूँ आपणकर तो फ्रेंड्स यहाँ हूँ आपणकर मैक्वेट सर्वो एस वेंटिलेटर। तो आपन को मुझे देखुची तार केमती आम पावर स्विच केमती ऑन कर। तो आपण मैंने देखिपे ये गोटे स्विच रोचे जोटा को आम ऑन करने फल तार पावर स्विच टी ऑन हो जापटे देखिपे वेंटिलेटर टी बर्तमान आम ऑन हो मैक्वेट सर्वो एस वेंटिलेटर। तो ये भाव में वेंटिलेटर आमर मॉनिटर स्टार्ट होता है आप देखिपे।
भेंटिलेटर को ऑन करा पूर्व आप देखुए यहाँ हूँ आम ऑक्सीजन ट्यूबिंग आम ऑक्सीजन ट्यूबिंग को आम बर्तमान कनेक्ट करवा ये आम ऑक्सीजन पोर्ट रोचे ये पोर्ट रे आपण को ऑक्सीजन टी कनेक्शन करा पड़ो ऑक्सीजन पोर्ट रे आम ऑक्सीजन कनेक्शन कर दीजिए आप देखिपे ये ऑक्सीजन पोर्ट रे ऑक्सीजन कनेक्ट होटा ऑक्सीजन पोर्ट रे आपंकर ह्यूमिडिफायर लगी आईटा आप देखिपे से हलदिया कलर पोर्ट टी रोचे वैक्यूम सक्शन सेट पाई पोर्ट तो आम बर्तमान भेंटिलेटर मॉनिटर बर्तमान ऑन है तो आम बर्तमान भेंटिलेटर आप देखिपे तल गोटे आम रोचे कंप्रेसर एयर कंप्रेसर को बर्तमान ऑन करेंगे चलतु तो फ्रेंड्स आप देखिपे ये कंप्रेसर पछपटे गोटे स्विच रोचे जो स्विचटा को ऑन कले कंप्रेसर स्टार्ट हो तो बर्तमान देखो तो कंप्रेसन स्टार्ट हो आप देखिपे कंप्रेसन बर्तमान स्टार्ट हो तो बर्तमान आमर भेंटिलेटर मॉनिटर आ भेंटिलेटर कंप्रेसर बर्तमान स्टार्ट हो तो बर्तमान से लिखुचे प्री यूज चेक आपण ये यस मारिपारे बर्तमान से चेकिंग करिवो जे तार टेस्ट मान जमी इंटरनल टेस्ट रोची सब ठीक ठाक अच्छी कि नहीं इंटरनल टेस्ट बारोमीटर टेस्ट गैस सप्लाई टेस्ट इंटरनल लीकेज टेस्ट प्रेशर ट्रांजिस्टर टेस्ट सेफ्टी वाल्व टेस्ट ऑक्सीजन सेंसर टेस्ट फ्लो ट्रांसड्यूसर टेस्ट बैटरी स्विच टेस्ट और पेशेंट सर्किट टेस्ट अलार्म स्टेट टेस्ट सब जिनस आपणकर है आपण को तो आपण मैंने फ्रेंड्स ये देखिपे पेशेंट आमर भेंटिलेटर टी स्टैंड बाय मोड रे अच्छी तो आपण को मुझे देखा चाहिए आपणकर ये आम पेशेंट को रखिला आम पेशेंट को केमती भेंटिलेट कर तो चलते देखिए तो आप देखिपे जमी वॉल्यूम कंट्रोल लिखाई ये मोड अच्छी आमर मोड गुड़ा सब हूँ कौन ना वॉल्यूम कंट्रोल प्रेशर कंट्रोल आपणकर PRVC मैं प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल तापर प्रेशर सपोर्ट कंटिन्यूअस पॉजिटिव एवरेज प्रेशर तापर SIMV माने सिंक्रोनाइज्ड इंटरमीडिएट मैंडेटरी वेंटिलेशन वॉल्यूम कंट्रोल आउ एटा SIMV प्रेशर कंट्रोल प्रेशर सपोर्ट आउ SIMV प्रेशर रेगुलेटेड वॉल्यूम कंट्रोल यही आपणकर मोड रोची तो आपणकर डॉक्टर का एडवाइस अनुसार पेशेंट को कौ मोड रखिए से अनुसार आप सिलेक्ट करेंगे जमी हम वॉल्यूम कंट्रोल मोड सिलेक्ट कले एठार आपणकर बेसिक टाइटल वॉल्यूम सेट करा जाए पेशेंट रो बॉडी वेट अनुसार बॉडी वेट इंटू 6 करी जो मनकर आपणकर पेशेंट रो बॉडी वेट अच्छी 50 kg तो आपणकर से अनुसार 530 300 ये आपन को 300 सेट करा पड़ो तो आप देखिपे ये रेगुलेटर किए रोचे जोटा कि आप अप डाउन करेंगे जहाँ साहाଯ୍य तो आपंकर रेस्पिरेटरी रेट पेशेंट सेट करेंगे आपंकर नॉर्मल रेस्पिरेशन रेट रोचे 15 12 20 सॉरी 12 20 तो आप अनुसार पेशेंट नीड अनुसार तो पेशेंट नहीं पड़ुची किसी तो आप अनुसार कम बेसी करेंगे पीप आपणकर पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर रोचे तो यह आपन को पेशेंट ऑक्सीजन आमर जो बड़का ऑक्सीजन जोटा कि लंग्स रे रही जाए आफ्टर इंस्पिरेशन आउ आफ्टर एक्सपिरेशन जो पीप प्रेशर को आमको मेंटेन करा पड़े तो आप डॉक्टर एडवाइस अनुसार रखिपारे आमर ऑक्सीजन कंसंट्रेशन माने पेशेंट को केते लीटर ऑक्सीजन सप्लाई करा पड़े ता एठारे मेंशन होइछि तो आपण से अनुसार यार 40 तार टार्गेट वैल्यू जमते हम रोची 100 पर्यंत आप सेट करेंगे आप डॉक्टर का एडवाइस अनुसार I/E रेशियो आप देखिए इंस्पिरेशन इज टू एक्सपिरेशन रेशियो आपड़ ये डॉक्टर एडवाइस अनुसार सेट करेंगे
आपणकर ये सब रोचे पैरामीटर्स ये 5टा पैरामीटर्स आपणकर यूज होता है बेसिकली। तो ताकू सेट कला परे आपण एक्सेप्ट कले एक्सेप्ट करदेला परे से नेक्स्ट आपन देखु देखो पेशेंट नॉट वेंटिलेटेड। तो तापर पेशेंट को वेंटिलेट हो पार ना। तो आपन को जो स्टार्ट वेंटिलेशन आप मार्च तो बर्तमान पेशेंट वेंटिलेट कर कहीं बर्तमान आमर ये स्टार्ट हो वेंटिलेटर टी। तो आप देखिपे ये आपंकर 2टा ट्यूबिंग रोचे गोटे हूँ इंस्पिरेशन ट्यूबिंग ये आपंकर रोचे इंस्पिरेशन ट्यूबिंग जोटा कि आपंकर ये कनेक्ट कराई आप देखिपे आईटा हूँ एक्सप्रेशन एपटे आपको इनपुट प्रेशर दि जाए आउटे पेशेंट रू प्रेशरटा कढ़ा जाए लंग्स रो प्रेशर को इपटे इनपुट कर जाए एपटे आउटपुट बाहर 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 करा जाए। तो आप देखिपे ट्यूबिंग लगी। तो आम जेहतु पेशेंट आप बर्तमान नहांती तो आम गोटे चेस्ट लंग लगेचु आप देखिपे चेस्ट लंग टी बर्तमान केमती वर्क करुच्ची जो पेशेंट को वेंटिलेट करा जाउची तो पेशेंट रो वेंटिलेशन केमती होता है लंग्स रो जोटे चेस्ट लंग। तो यह साहाଯ୍य आम देखिपर कि ठीक ठाक वेंटिलेट हो कि नहीं। तो आपणकर ये देखो जमी O2 यहाँ एफआईडी कहुए फ्रैक्शन इंस्पायर्ड ऑक्सीजन कंसंट्रेशन यहाँ पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर यहाँ हूँ रेस्पिरेशन रेट आप जहाँ सेट करते से अनुसार सपरेट करे आउ टाइटल वॉल्यूम। तो आपणकर ये देखिपे पी पीक प्रेशर रोचे पीप रेस्पिरेशन रेट ऑक्सीजन इंस्पिरेशन इज टू एक्सपिरेशन रेशियो मिनिट वेंटिलेशन बा MVE VTI टाइडल वॉल्यूम सप्लाइड ये सब जिनस आपको मार्क कराया पड़ो। तो यह रही वेंटिलेटर सेटिंग यहाँ देखिए वेंटिलेटर जोटा कि आपणकर पेशेंट सहित कनेक्टेड अच्छी। तो आप देखिए NIVPS नॉन इनवेसिव वेंटिलेटर प्रेशर सपोर्ट पेशेंट अच्छा ऑक्सीजन बाय 5 to 80% PEEP 6 आउ PS एवं PEEP 6 रोज। तो ये पेशेंट को देखिए तो सर्किट थ्रू पेशेंट को NIV मास्क कनेक्ट कराई। जदि वीडियो भल लगी तो लाइक कमेंट निहात करेंगे आउ जदि ये वीडियो देखा चाहते तो मो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। जय जगन्नाथ।